यार मैं अक्सर वीडियो देखता हूँ यूट्यूब पर लोगों की, लोग कहते हैं हमारा इतनी फीड का खर्चा है, इतना उतना खर्चा है, इतना खर्चा है, इतना खर्चा है। तो भाई मैं आपको बताऊँ, आज रियलिटी बताऊँ आज मैं डेयरी फार्म की। भाई अगर गांव का डेयरी फार्म, HF गाँव का डेयरी फार्म है, तो उसमें ऑन एन एवरेज 60 से 65% रेवेन्यू भाई बचता है, 60 से 65% बचता है। अगर भाई इन केस ये काम भैंसों में है, तो भाई भैंसों में लगभग डेयरी फार्म में अच्छी